तो जी अस्सलाम वालेकुम। डॉलर्स कंपनी का रेफ्रिजरेटर लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। 91 मॉडल है, अवांते सीरीज़ में आता है ये इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ। इसके अंदर आपको ग्लासी शेल्फ मिलेंगी, जितनी भी शेल्फ्स हैं वो सारी ग्लास की होंगी जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड बाकी इसमें पावर कूल मौजूद है, पावर कूल लगा हुआ है, वाइटामिन फ्रेश टेक्नोलॉजी भी है, नेचर लॉक लगा हुआ है इसके अंदर। इसके अलावा आपको इसकी साइड पे मल्टी शेल्फ मिल जाएंगी, वाटर शेल्फ मिलेगी, एग शेल्फ मिलेगी। बड़ा ही खूबसूरत डिज़ाइन है, बड़ा प्यारा टेक्सचर है, ब्लैक कलर में है ये। वाईफाई का ऑप्शन मौजूद है इसमें, आप मोबाइल से इसका टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। 4 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट्स एंड 12 साल कंप्रेसर वारंटी के साथ है ये।